हेलो गाइस, आपका स्वागत है आपके भाई के चैनल पे। और यहाँ पे मेरे पास एक कॉस्मिक बाइट का गैलेक्टिक RGB वायर्ड गेमिंग कीबोर्ड, जो कि पूरा RGB और इसमें बहुत सारे लाइटिंग के फंक्शन मिल जाएंगे आपको अलग अलग। वो भी मैं आपको इसके बारे में एक्सप्लेन करूँगा। इसको लिए हुए मुझे अभी 1 हफ्ता हो चुका है, तो उसका रिव्यू भी करूँगा और उस आपके सामने अनबॉक्सिंग भी दिखा दूँगा। एक छोटी सी मैंने वापस से पैक करके इसको अनपैक करने की सोचा है, तो वो आपको सामने पेश करूंगा। तो उससे पहले अगर आप चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो पसंद है तो लाइक और शेयर जरूर कर देना। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते। तो यहाँ पे खोलते इस बॉक्स को, यहाँ पे लॉक दिया गया है, लॉक खोलते हैं। इसके अंदर मिल जाता है आपको कीबोर्ड और एक रिस्ट पैड मिल जाता है, जो कि आपको यहाँ पे रिस्ट में रेस्ट करने में काम आएगा। ज़्यादा आप गेमिंग कर रहे हुए तो आपको ये काम में आएगा। तो ऐसी पैकिंग बिल्कुल नहीं आती, इसमें एक थैली मिल जाती है, इसके अंदर ये पूरा पैक रहता है। तो ऐसी थर्ड क्लास आपको नहीं मिलेगी, अच्छी वाली पैकिंग मिल जाएगी। अच्छा, हमको सिखा रिया है। ये मैंने ऐसे ही आपको दिखाने के लिए रखा है इसमें। और ये साइड में आपको थर्माकोल के इन्होंने लगाए प्रोटेक्शन के लिए, वो भी यहाँ पे मैं निकाल देता हूँ। बॉक्स को रखता हूँ साइड में और ये अपना आ गया कीबोर्ड। तो आते हैं कीबोर्ड पे। तो यहाँ पे कीबोर्ड भी सही से एकदम बढ़िया क्वालिटी वाला मिल जाता है और उसके साथ में आपको जैसे मैंने बताया रिस्ट पैड भी मिल जाता है, जो कि यहाँ पे फिट होता है। तो मैंने लगाया था, वापस से आपको दिखाने के लिए निकाल लिया कि किस तरीके से फिट करना है इसको। और इसमें बहुत बढ़िया से आपको RGB मिल जाती है, RGB लाइट। तो एक बढ़िया सा आपको एक्सपीरियंस मिलेगा जब आप इसको यूज़ करोगे। तो बहुत सारे ऐसे मतलब फंक्शंस इसके अंदर, जो यहाँ पे फंक्शन और ये कीज पे जो आपके नंबर वाली कीज़ है ऊपर वाली, उसमें आपको वर्क करेगी ये। और ये अपना ऑन ऑफ करने के लिए RGB को ऑन ऑफ करना है तो आप कर सकते हो। बाकी वायर की बात करूँ तो वायर आपको ब्रेडेड केबल मिल जाती है USB। तो एक बढ़िया बात मिल जाती है आपको। नॉर्मल जो वायर आती है वो बाद में ख़राब हो जाती है, लेकिन ये जो ब्रेडेड है वो स्ट्रॉन्ग रहती है, तो ज़्यादा टाइम तक आपको सपोर्ट करेगी ये। बाकी की जो अपनी हाइट है वो भी एकदम सही है, कोई ज़्यादा नहीं, कुछ ज़्यादा भी नहीं है और ज़्यादा कम भी नहीं है यहाँ पे। और एक सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड है, तो आपको एक इसमें टाइपिंग का बढ़िया सा एक्सपीरियंस मिल जाएगा। अगर आप कोडिंग वगैरह करते हो तो अपना एंटर स्पेस Ctrl+C Ctrl+S, तो ये सब आपका बढ़िया से वर्क होने वाला है। बाकी इसको फिट किस तरीके से करना है रिस्ट पैड को, वो भी मैं आपको बता देता हूँ और बाद में मैं इसको आपको चला के भी दिखाता हूँ। इसके अलग अलग फंक्शन जो है उसके बारे में भी आपको डिटेल में बताऊंगा। तो इस रिस्ट पैड को फिट करने के लिए यहाँ पे आप देख पाएंगे नीचे 2 लॉक दिए गए उन्होंने, और इसकी नीचे की साइड में आपको 2 एक होल्डर दिए गए, जिसके अंदर वो लॉक फिट होते। तो यहाँ पे मैं इसको करता हूँ फिट। तो आपको एक साइड पूरा अंदर डाल लेना है इसका लॉक का। एक साइड पूरा डालने के बाद दूसरी साइड में सिर्फ आपको दबाने की बारी रहती है, तो आप आसानी से इसको लगा सकते हो। वापस से एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने निकाला और यहाँ पे ये अपना एक साइड जो है पूरा आपको अंदर डाल लेना है इसके, और दूसरी साइड में सिर्फ आपको प्रेस करना है। यहाँ पे हो गया फिट। तो कुछ इस तरीके से फिट होता है। दोनों साइड में लॉक दिए गए, तो लॉक दोनों जब भी फिट होंगे तो आपका आराम से बैठ जाएगा। और ये हिलता ही है, मतलब ऐसा नहीं पूरा फिट हो जाता टाइट में एकदम। ये थोड़ा सा गैप रहता है इसके अंदर, इसके लिए थोड़ा हिलता है, ताकि आप अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर सको। अपने हिसाब से आप इसको यहाँ पे जब आप हाथ रखोगे अपना, तो ज़्यादा आपको टाइम तक यूज़ करोगे तो यहाँ पे अपने रिस्ट में दिक्कत नहीं होगी। तो इसके लिए उन्होंने रिस्ट पैड प्रोवाइड करते हैं गेमिंग कीबोर्ड के साथ में। बाकी हम इसको अभी टेस्ट कर लेते हैं और टेस्टिंग के बाद मैं आपको बताऊंगा इसका आखिर में रिव्यू किस तरीके से मुझे लगा और क्या आपको लेना चाहिए नहीं, वो भी मैं आपको आगे बताता हूँ। तो यहाँ पे मैंने लगाया अपना लैपटॉप और इसके में कर देता हूँ मैं कनेक्ट, और साथ ही मैं अपना माउस भी कनेक्ट कर लेता हूँ, जिसका रिव्यू ऑलरेडी मैंने चैनल पे अपलोड किया है। नहीं देखा आपने तो वो भी देख लीजिए। बढ़िया माउस मैंने सजेस्ट किया आपके लिए रेगुलर यूज़ के लिए, तो वो भी वीडियो एक बार जरूर से चेक कर लेना। आई बटन के ऊपर लिंक मैं आपको दे देता हूँ। यहाँ पे मैं लगा देता हूँ अपना माउस। यहाँ पे हो गया अपना माउस भी चालू हो गया। और यहाँ पे कीबोर्ड जब आप कनेक्ट करते हो तो मैं वापस से आपको दिखा दूँ। कीबोर्ड कनेक्ट करने के बाद भी इसमें लाइटिंग जलती है। यहाँ पे मैं निकालता हूँ इसको यहाँ से। यहाँ पे हो गया बंद, अभी किया मैंने कनेक्ट। तो यहाँ पे पहले तो ये लाइट लगती है, उसके बाद अपना एक इसमें पैटर्न जलता है लाइट का, उसके बाद से ये अपना प्रोग्राम आगे का चालू कर देता है। तो यहाँ पे इससे जैसे मैंने बताया, इससे अपना जो RGB वो कंट्रोल होता है, मतलब
ऑन ऑफ करना है आपको RGB। दिन के टाइम में कोई ज़रूरत नहीं पड़ती इसकी, जब अंधेरा होता है तब मज़ा आता है। तो यहाँ पे इसको ऑन ऑफ करने के लिए आप इस बल्ब वाले बटन को दबा सकते हो। बाकी इसका जो पैटर्न है वो चेंज करना है तो यहाँ पे फंक्शन और अपने ये जो नंबर कीज़ है ऊपर की वो आपको प्रेस करने को, जैसे फंक्शन जैसे कि मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ फंक्शन 1, तो आप ही मज़ा नहीं आ रहा होगा आपको। 1 मिनट में लाइट बंद करता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ इसका असली मज़ा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। यहाँ पे किया ने लाइट बंद, तो अभी अपना फंक्शन 1 जो है वो प्रोग्राम चल रहा है। यहाँ पे कुछ इस तरीके का इसका प्रोग्राम चलता है। उसके बाद फंक्शन 2 पे ये थोड़ा सा अलग पैटर्न में चलता है, फास्ट में चलता है। इसके बाद फंक्शन 3 में ये स्लो में चलता है। यहाँ पे देख पाएंगे एकदम स्लो में चल रहा है एक लाइट। उसके बाद फंक्शन 4 में ये पूरा एकदम डिस्को वाला फील देता है, तो एकदम बढ़िया सा लुक आपको मिल जाएगा इसमें। उसके बाद फंक्शन 5 में ये एक ही लाइट में चलता है, पूरा रेड हो जाएगा, देख पाएंगे एकदम बढ़िया लग रहा है। कहाँ देखा होगा आपने इस नज़ारा, ये देख पाएंगे आप। और जब ये इसके अंदर में आप देखोगे तो पूरा ऐसा ब्लर फील आएगा आपको, लाइट एकदम ब्लर में धुएं में जल रहा है लाइट, ऐसा दिखेगा आपको। तो ये बढ़िया लुक आपको मिल जाता है। जब आप नाइट में देखोगे ना इसको, इतना मज़ा आएगा आपको, आप सोच नहीं पाओगे। उसके बाद फंक्शन 6 में प्रेस करता हूँ, तो फंक्शन 6 में ये अपना अलग ही पैटर्न है। पहले तो पूरा कीबोर्ड जलता है, उसके बाद एक बीच का लाइट जो रेड वाला वो ब्लिंक होता है। तो उसके बाद फंक्शन 7 पे चलते हैं। तो फंक्शन 7 पे आपके जो गेमिंग कीज़ है WASD उस पर ज़्यादा फोकस करता है, और बाकी कीबोर्ड है जो पूरा आपका लाइट ऑफ हो जाएगा उसमें। यहाँ पे देख पाएंगे आप, सिर्फ आपका जो WASD वाला जो एरिया है वो उसी में आपको लाइट जलता हुआ देखने को मिल जाएगा। उसके बाद फंक्शन 8 में आप जब की प्रेस करोगे तभी वो लाइट जलेगा, मतलब आप नहीं यूज कर रहे तो लाइट बंद रहेगा। जब आपने की प्रेस की कोई भी तो ये लाइट अपने आप जलना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद टाइम आता है अपना बढ़िया एकदम एक्स्ट्राऑर्डिनरी फीचर का फंक्शन 9। इस पे ये तभी वर्क करेगा जब मैं बात कर रहा हूँ, तो जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तभी ये वर्क करेगा। मैंने अपना मुंह बंद किया तो ये ऑटोमेटिकली शांत हो जाएगा। इस तरीके से ये वर्क करता है। अपने इसमें माइक लगा होगा शायद से कहीं तो भी, जिसकी वजह से ये अपना जो वॉल्यूम है, अपना जो भी वॉइस इसमें जाएगा उसके हिसाब से वो अपना स्ट्रेंथ डिसाइड करेगा और वो लाइट शो करवाएगा। उसके बाद आपको इसमें ब्राइटनेस का भी इसमें ब्राइटनेस सेटिंग भी मिल जाती कि कितना ब्राइट रखना है आपको RGB को। तो यहाँ पे फंक्शन और पेज अप और पेज डाउन का जो बटन है आपका यहाँ पे, ये आपको प्रेस करना है। पेज अप से आपका जो ब्राइटनेस है वो बढ़ेगा और पेज डाउन से घटेगा। पेज अप में प्रेस कर दो तो यहाँ पे देख पाएंगे आप फुल ब्राइटनेस पे चल रहा है। यहाँ पे पेज डाउन से पूरा आप बंद भी कर सकते हो। तो इसमें आपको 3 शायद से लेवल मिल जाती है। यहाँ पे मैं प्रेस करता हूँ, पहले तो 1, यहाँ पे फर्स्ट लेवल है, ये सेकंड और ये थर्ड, अभी थर्ड चल रहा है, और ये फोर्थ, लास्ट में फोर्थ तक ये चलता है। बाकी फोर्थ इसका हाईएस्ट है, उसके आगे नहीं जाएगा। उतना बढ़िया दिखता है, मतलब ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है वैसे भी। और ऊपर के आपको ये जो इंडिकेटर लाइट्स तो वैसे भी मिल जाते हैं अल्फ़ाबेट और नम लॉक के वगैरह। यहाँ पे स्क्रॉल लॉक के यहाँ पे शॉर्टकट्स है, तो आपको वो थोड़ी सी दिक्कत होगी स्टार्टिंग में कीज को लेके कि क्या वो किसकी की है वगैरह, क्योंकि आपने अगर पुराना कीबोर्ड देखा होगा तो इसमें सब आपको कीज के ऊपर पूरा नाम लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा, स्क्रॉल लॉक वगैरह। बाकी गेमिंग में तो वैसे ही मिलेगा आपको। तो स्क्रॉल लॉक पे अपना स्क्रॉल लॉक का ऑन हो जाएगा। ये अपना नम का हो गया, और यहाँ पे अपना ये कैप्स लॉक का हो गया। तो बाकी सब तो एकदम बढ़िया है। बाकी अभी गेमिंग करके देखते हैं इसमें कैसा मज़ा आता है। और बाकी कीज की भी इसकी जो साउंड है वो भी एकदम बढ़िया है, एकदम मैकेनिकल कीबोर्ड आपको लगेगा। तो आप मैकेनिकल कीबोर्ड ढूंढ रहे हो तो ये बढ़िया चॉइस रहेगी आपके लिए।
तो अभी हम गेम खेलते हैं अपना GTA 5 और देखते हैं किस तरीके से ये फील लेता है। तो अभी मैं करता हूँ GTA 5 को स्टार्ट और यहाँ पे जैसे मैं बात कर रहा हूँ वैसे ये चल रहा है। अपना जो लास्ट वाला मोड है वो अभी तक चालू है। तो चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना, क्योंकि ऐसे ज़रूरतमंदों के पास वीडियो पहुंचना बहुत ज़रूरी है। और बाकी क्या है आप जानते ही हैं। यहाँ पे आ गया अपना ये अपना सेटअप में ही 1-2 मिनट लगा देता है भाई GTA 5। यहाँ पे ये जो अपना ज़्यादा फोकस में आ रहा है लैपटॉप का कीबोर्ड, तो मैं इसको बंद कर देता हूँ। और ये जो पूरा शूट हो रहा है ना, एकदम से मैं ऐसा बैठा हूँ ना, अकेला शूट कर रहा हूँ, तो इसके लिए बहुत दिक्कत हो रही है। तो इस गले में अपना ट्राइपॉड डाल के घूम रहा हूँ मैं, गले में लगाया मैंने और वहाँ से बात कर रहा हूँ, इसलिए आपको थोड़ा सा आवाज़ ऐसा बदला बदला लग रहा होगा। मैं भी आपकी तरह वीडियो में ही देख रहा हूँ। अगर दूसरा कैमरा होता ना तो मैं आपको दिखा पाता कि मैं किस तरीके से बैठा हूँ। ये पूरा गले में कैमरा लगाया मैंने अपना ट्राइपॉड का। तो जब तक ये गेम लोड हो जाता है तब तक मैं आपको बता देता हूँ इस कीबोर्ड के बारे में। तो ये 1 हफ्ते से मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ, तो मुझे तो काफ़ी बढ़िया लगा, एकदम से बढ़िया। इसका टाइपिंग स्पीड भी अच्छा है इसमें से, और बाकी इसका जो साउंड है वो भी एकदम अच्छा खासा है। मतलब क्लिक करो, अपना प्रेस करोगे बटन तो एकदम बढ़िया साउंड आता है। लाइटिंग भी जैसे आप देख पा रहे होंगे, लाइटिंग भी बढ़िया से चलती है, एकदम से कोई दिक्कत वाली बात नहीं। दिन में आप बंद कर सकते हो, रात में जला सकते हो, वो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे अपना गेम जो है वापस से ऑन हो चुका है, तो इसको थोड़ा सा अभी मैं बंद कर देता हूँ, वापस से ऑन करता हूँ, ताकि मैं अपना जो लास्ट वाला सेव किया होगा वहाँ से स्टार्ट कर सकूँ। तो मैं बात कर रहा था कीबोर्ड की, तो कीबोर्ड बहुत सही है, आपको लेना है। एक बढ़िया रेट में मैंने लिया ये, मैंने लिया था कुछ 900 का। अभी तो नॉट अवेलेबल है अमेज़ॉन पे, अब ज़्यादा बिका होगा ना उसकी वजह से। बाकी आपको और कम दाम में मिलेगा तो अच्छा है। 1000 में आएगा तो मत लीजिए, 900 तक ठीक है। ये 900 का शायद से मैंने लिया था अभी सेल में, तो आप ज़रूर से इसको देख सकते हो इसकी तरफ। गेम अब ज़्यादा बात हो गई, मैं गेम को स्टार्ट करता हूँ। और ये कुछ शायद से नया इवेंट आया इनका, ब्रिंगम नाम का, देखना पड़ेगा क्या आया है नया है। अब मैं क्या ज़्यादातर ऑफलाइन ही खेलता हूँ GTA 5 को, बाकी ऑनलाइन में मैं सिर्फ अपना स्टंट वगैरह जो रेसेस होते हैं वो खेलता हूँ, क्योंकि दोस्त नहीं ना भाई कोई खेलने वाला जिसके पास GTA 5 हो। जहाँ पे फाइनली बहुत टाइम वेट करने के बाद अपना गेम ऑन हो चुका है, और यहाँ पे मैं चलता हूँ डायरेक्टली कार में। और अपना आपको कीबोर्ड भी दिखा देता हूँ किस तरीके से चलता है। तो यहाँ पे अपना हो गया चालू। बेटे मौज कर दी, मौज कर दी, वाह बेटे वाह, अरे वाह शेर तुम। यार ड्राइविंग स्किल बहुत ही ख़राब हो गई, क्योंकि मैं भी आपकी तरह लेटेंसी में देख रहा हूँ वीडियो अपने फ़ोन पे रिकॉर्ड होते टाइम, क्योंकि मैं भी लाइव देख नहीं पा रहा हूँ। तो एकदम बढ़िया सही से चल रहा है एकदम कीबोर्ड, आप देख पा रहे होंगे। तो ये अपना साउंड पे अपना सेट किया मैंने, अपना साउंड पे लगा है इसका RGB। तो मैं अपना मुंह बंद रखता हूँ तो आपको ये देख पा रहे होंगे आप, आपका जो गेम का साउंड है उसके हिसाब से वो ऑन ऑफ हो रहा है RGB। यहाँ पे मैं आपको बढ़िया चीज़ दिखाता हूँ। जैसे मैं माइकल की गाड़ी का हॉर्न प्रेस करूँगा तभी आप देखना इसका RGB किस तरीके से वर्क करता है। ये आयन मज़ा है, 1 नंबर में दिखता है ये। तो आप रात में जब इसको खेलोगे ना तो इतना मज़ा आएगा ना, मैं आपको ऐसे बता नहीं सकता। लेकिन आपको अगर कीबोर्ड लेना है तो आप ज़रूर से ये ले सकते हो। मेरे गारंटी पे आप ले लेना इसको। बाकी सब जो एकदम बढ़िया चल रहा है आपको मिलता है, अगर अमेज़ॉन पे अवेलेबल रहा तो ज़रूर से ले लेना। तो यही था आज के लिए। अब आपको वीडियो पसंद आ गई, वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए। मैं मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।